तो व्हाट्सअप एवरीबॉडी, क्या हाल है आप सबके। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो गाइस, तुम्हें दिख रहा है जिस तरीके से दिन स्पेंड करने पड़ रहे हैं इस लॉकडाउन के अंदर, तो कर रहे हैं बस जैसे तैसे। और जब भी बाहर से आओ या फिर कुछ भी कर रहे हो तो हाथ जरूर धोना जरूरी है। तो एक और नया कंटेंट आपके लिए लाया हूँ मैं, बहुत छोटा सा कंटेंट है, तो सोचा वो शेयर करूँ आपके साथ, क्योंकि अभी थोड़ा मेरे को परेशानी है। चश्मा मैंने इस वजह से अभी लगा रखा है घर के अंदर, क्योंकि यहाँ मेरे इस वाली आई में प्रॉब्लम हो रही है। वो भी जो है थोड़ा स्वेलिंग हो गई थी, उसके अंदर थोड़ा छोटा सा दाना था, उस वजह से तो अभी चश्मा पहन रखा है घर के अंदर मैंने। तो वो छोटा सा कंटेंट आपके साथ शेयर करूँगा, क्योंकि देखो फ़ोन भी मैं थोड़ा अवॉइड कर रहा हूँ, नहीं चला रहा हूँ। तो एक काम करेंगे, वो कंटेंट अभी आप इंजॉय करो, छोटा सा है, तो वीडियो में आगे जाके देखना। और कोई कंटेंट बनवाने चाहते हो सजेस्ट करना कि थोड़ा जल्दी ठीक हो जाइए इस, तो फिर थोड़ा एक नया कंटेंट बनाएंगे, ठीक है। तब तक के लिए इसको एंजॉय करो। सो हेलो दोस्तों, आई होप आपको कंटेंट पसंद आया होगा। अगर देखो पसंद आया तो लाइक कर देना, और वीडियो को कर देना शेयर, चैनल को कर देना सब्सक्राइब अगर नहीं हो तो, क्योंकि सपोर्ट की थोड़ा जरूरत है। दिख रहा है थोड़ा हल्की सपोर्ट आ रही है, क्योंकि शायद कंटेंट अच्छा नहीं लग रहा होगा इस वजह से। तो दोस्तों एक काम करो, वीडियो को लाइक करके शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करके इसको पसंद करो, प्यार दो, और सजेस्ट करो कोई कंटेंट अगर तुम्हें किसी वीडियो पे चाहिए। हाँ ठीक होते हैं, मैं बनाऊंगा दूसरा कंटेंट, ठीक है। R15 के ऊपर बनाऊंगा, R15 वर्जन 3 के ऊपर, ठीक है। और थोड़ा कंपैरिजन कर लेंगे KTM RC के बीच में कि कौन सी लेनी चाहिए कौन सी नहीं लेनी चाहिए, दोनों के बीच में कौन सी तुम्हें पसंद आ रही है, क्योंकि प्राइस थोड़ा ऊपर नीचे है। तो फिर चलो करते हैं, तब तक के लिए बाय। ठीक रहो, सेफ रहो, घर पे बाहर मत निकलो, और प्रिकॉशंस को करते रहो फॉलो। तब तक के लिए बाय।